दोस्तों, यह गाय बहुत ही मेहनती है। दिन भर जलेबी बेचती है और अपना घर चलाती है। एक दिन यह हरामी बंदर गाय से कहता है, जल्दी चलो, तुम्हारे बेटे का एक्सीडेंट हो गया है, वह जख्मी है। गाय बंदर के साथ भागती हुई जाती है। जैसे ही वहाँ पहुँचती है, बंदर कहता है, मैंने उसे यहाँ देखा था, अब मैं चलता हूँ। बंदर अपनी साइकिल पर अपने ग्रुप के पास चला जाता है, जिन्होंने सारी जलेबी चुरा ली थी। बंदरों ने गाय को उल्लू बना दिया और मजे से जलेबी खाते रहे। गाय अपने बेटे को सही सलामत देखकर दुकान की तरफ लौटती है। वहाँ उसे समझ आ जाता है कि यह सब बंदरों की चाल थी। गाय रोती है और फिर पुलिस को कॉल करके पूरी बात बताती है। पुलिस वाले आते हैं और गाय की पूरी बात मान लेते हैं। फिर वे बंदरों पर लाठी बरसाते हैं और उन्हें गिरफ्तार करके पुलिस स्टेशन ले जाते हैं। लेकिन गाय फिर रोती है, क्योंकि किसी ने उसे लाइक और सब्सक्राइब